दोस्तों, आज मैं आपको होम्योपैथी के मेडिसिन के बारे में बताऊंगा जो कि स्पेशली खांसी में दी जाती है। कई लोग ने आपने सुना होगा कई लोगों से जो ये कहते हैं कि मुझे पूरे दिन कुछ नहीं होता पर रात में ही सोते ही मुझे खांसी आने लगती है और खांसी आती है तो बिल्कुल भी नहीं रुकती है कि जब तक मैं बैठ ना जाऊं। बैठने से आराम मिलता है, सिर्फ रात में लेटते ही या दिन में सोऊं या रात में सोऊं मुझे लगातार खांसी आती रहती है, जिसके कारण मुझे नींद ही नहीं आती। उसके लिए मैं आपको एक होम्योपैथी की मेडिसिन का नाम बताऊंगा, ड्रोसेरा। ड्रोसेरा की आप 2-2 बूंदे लीजिए, दिन में 2 बार, सुबह शाम। इसमें रात में जो आपको बार बार खांसी से दिक्कत हो रही हो, कफ से दिक्कत हो रही हो, जिससे आपको नींद में डिस्टर्ब हो रहा है, उसमें आपको ये बहुत बेनिफिशियल रहेगी। थैंक यू।